एबे एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार आसंता 2 दिन मध्य राज्य में सबु जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आग को केउं जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेब, केउं जिला को एहार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा रे शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जेकोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य में पड़िलानी बात्यार प्रभाव दुर्बल होई मणिपुर अंचल में लघुचाप परिणत होइछि, जहा फल राज्य में आसंता 2 दिन पाग सुखिला रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। तेबे पश्चिमा झड़ और पूर्व वायु प्रभाव में राज्य में आसंता 20 और 21 तारिख में किछि जिले में हालुकारू मध्यम धारणर वर्षा हेबार संभावना रहिछि। तेबे 20 तारिख में मालकानगिरी, रायगड़ा, कोरापुट, नवरंगपुर, कंधमाल, गंजाम, गजपति, पुरी, बालेश्वर, केन्दुझर और सुंदरगढ़ जिले में हालुकारू मध्यम धारणर वर्षा हेबार संभावना रहिछि। तेबे 21 तारिख में उत्तर अभ्यंतरीण भाग में हालुकारू मध्यम धारणर वर्षा हेबार संभावना रहिछि। सेपटे पश्चिमबंग पटु आसुथिबा पूर्व तरंग फल राज्य में शीत मात्रा को रोकुथिबा विशेषज्ञ माने कहिसंती। तेबे वर्तमान जेहेतु जलीय बाष्पूर्ण वायु राज्य में प्रवेशर संभावना रही, आगामी 3 ରୁ 4 दिन जाए राज्य में राति तापमात्रा विशेष परिवर्तन संभावना नथिबा बेले परवर्ती समय राति तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री जाए ह्रास घटार संभावना रही। सेपटे राज्य में एवं जलीय बाष्प प्रवेश करुच्ची, जार कारण पलटिछि पश्चिमबंग पटु आसुथिबा पूर्व तरंग, जहा फल राज्य में शीत मात्रा को रोकुथिबा विशेषज्ञ माने कहिसंती। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुचंती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम आमको जणांतु। जय जगन्नाथ।